वेलकम दोस्तों, जाहुल भाई केयर में आपका स्वागत है एक और नई वीडियो के साथ। दोस्तों हमारे पास आई है प्लेटिना ES। दोस्तों मैं राहुल, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं जाहुल भाई केयर। दोस्तों हमारे पास प्लेटिना आई थी भाई। कस्टमर बाहर इंजन खुलवाने से इतना डर रहे हैं आजकल बहुत ज़्यादा, और डर बिल्कुल हकीकत में बदल रहा। कुछ मिस्त्री यार ऐसा कर देते हैं भाई। इसमें प्लेटिना में इंजन माना भी 1 महीने पहले सीज हो गई थी। कालकाजी में भैया ने इंजन फिटिंग करवाया था। इसमें जो पिस्टन जो है सीज हो गया। देखो पिस्टन की कंडीशन दिखा, ये देखो 1 महीने पुराना पिस्टन है, सीज हो गया देखो। और भाई मैं इसमें जो नहीं ऊषा का पिस्टन डालूंगा, श्री राम का, बिल्कुल नंबर 1 पिस्टन है। इसमें जो सिलेंडर जो लोहे का होता है, लोहे का सिलेंडर होता है, तो इसलिए गाड़ी हिट होती है हमारी। और ऊपर से पता खैरात वाले भी कुछ इसमें पिस्टन टाइट छोड़ देते हैं। भाई देखो खैरात वाली गलती नहीं, तुम चेक करके दो ना। कस्टमर तुम्हारे पास आ रहा है, कस्टमर नहीं जानता किसी खैरात वाले को। ठीक है दोस्तों, अच्छा काम करके दो ताकि जो कस्टमर है दोबारा आवे। सामान जेन्युइन डाल के दो। ये ना कि कम पैसों के चक्कर में कंपटीशन इतना हो रहा है भाई। मिस्त्री को भी समझना चाहिए और कस्टमर को भी। कोई इंजन 2500 में बांध रहा है, कोई 3000 में, कोई 5000 में। भाई कितने भी पैसे ले लो, काम जेन्युइन करके दो। बिल्कुल जेन्युइन काम और जायज़ पैसे लो। काम अच्छा करके दो जो कस्टमर दोबारा आवे। बिना देरी करे हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इसमें ऐसा फॉल्ट आ गया कि भैया 1 महीने में दोबारा इंजन खोलना पड़ रहा है। अब इसका इंजन हमने दोबारा क्यों खोला है ये भी हम आपको बताएंगे। भैया ने इसका जो इंजन है वो कालकाजी में बनवाया था। गाड़ी जाम हो गई थी इनकी, तो उसने भैया इसका इंजन बांधा और इसमें जो नहीं आवाज़ आने लगी थी दूसरे तीसरे दिन से ही। फिर उस मिस्त्री को दिखाया, उसने बोली कि भैया ये टैपिट की आवाज़ है और आवाज़ आपकी बंद हो जाएगी। ठीक है भैया। भैया हमने गाड़ी खोली है, अब तो फिलहाल हमने ये फिटिंग कर दी है। ठीक है, मैं सोचा मैंने जानकारी दे दूं आपको। अगर आप कस्टमर हो, अगर आप मिस्त्री हो, तो भाई देखो अच्छे से काम करके दो यार, क्वालिटी का काम करो। बाहर मिस्त्री, बाहर कस्टमर गाड़ी क्यों नहीं खुलवाता है? बाहर खुलवाने से क्यों डरता है? तो शोरूम में गाड़ी क्यों खुलवाता है? क्योंकि उसे शोरूम में भरोसा है और शोरूम वाले भाई अच्छा काम करके देते हैं, ब्रांडेड सामान डाल के देते हैं, ओरिजिनल। बाहर मिस्त्री इसलिए ही डरते हैं कस्टमर कि भाई कहीं हमारी गाड़ी में गलत काम तो नहीं जाए, और वही काम हो गया भाई। ये देखो ये पिस्टन 1 महीने पुराना है। देखो इसमें पिस्टन डलवाया भैया ने, देखो सीज मार्गा ना, देखो देखो ये बिल्कुल प्लेन रहना चाहिए, सीज मार्गा ये देखो दिखाई दे रहा बिल्कुल कैमरे में साफ है एकदम। तो ये सीज मार्गा भाई। अब इसमें मैं कमी बताऊंगा, कमी क्या थी देखो। एक तो भाई इन गाड़ी में जो नहीं पिस्टन ऊषा का डालो करो, क्योंकि लोहे का सिलेंडर होता है, हिट होती है गाड़ियाँ। इसमें पिस्टन डालेंगे हम ऊषा का, देखो ऊषा श्री राम पिस्टन, प्लेटिना, बजाज प्लेटिना ES के नाम से आता है भाई ऊषा का पिस्टन। ठीक है, तो भाई इसमें ऊषा का पिस्टन हमने डाला। और इसमें देखो जब हम बोरिंग कराते हैं ना, उसमें क्या होता है, जब रिंग होती है ना टॉप 1 और टॉप 2, उन रिंगों को डाल के देखो रिंग हमारी गैप आ रहा है रिंगों में या नहीं आ रहा। रिंगों में हल्का गैप आना बहुत ज़रूरी है। अगर रिंगों में गैप नहीं आया तो हमारा जो पिस्टन है वो सीज हो जाएगा इसकी तरह। अब इसका भाई इसका दोबारा हमने इंजन बांधा है, पिस्टन बहुत ज़्यादा सीज हो गया है। तो दोस्तों ऐसी नॉलेज के लिए भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें भाई। इसका हमने इंजन फिटिंग करा है और इसमें हमने जो टाइमिंग चैन है वो भी न्यू डाली है। ये देखो ये टी लिखाई दे रहा है और ये साइड में रहेंगे बिल्कुल सीधे, और जो हमारा टी है बिल्कुल टॉप पर रहेगा। तो इस तरह से हम इसकी टाइमिंग मिला सकते हैं। और इसमें अच्छे से सफाई करके जब फिटिंग करें भाई प्लेटिना गाड़ी, अब इसका हम कार्बोरेटर भी खोलेंगे, कार्बोरेटर साफ़ करेंगे, फिल्टर अच्छे से साफ़ करके और इसको फिटिंग करेंगे। और दोस्तों इसकी हम क्लच की बात करें तो क्लच प्लेट की हालत बहुत ख़राब हो गई थी। इसमें हमने FCC कंपनी की क्लच प्लेट डाली है, जो कि ब्रांडेड क्लच प्लेट है और अच्छी चलती है। इसमें जो क्लच प्लेट लगी हुई थी वो जेन्युइन तो थी, लेकिन गाड़ी पिकअप नहीं ले रही थी, क्योंकि उसका जो लेदर होता है ना, जैपनीज लेदर होता है। जो विक्रांता वाली क्लच प्लेट है ना, वो डाल रखी थी किसी ने इसमें, तो पिकअप भी नहीं आ रहा था भाई बिल्कुल भी। तो जो ये नॉर्मल लेदर होता है ना, इसकी पकड़ ज़्यादा होती है। इसमें जेन्युइन डाल दो, FCC की डाली हमने, इसका ज़बरदस्त पिकअप हो जाएगा दोस्तों। और हम जो इसके अब टैपिट भी सेट करेंगे, टैपिट को जो हम सेट करेंगे, जो पीछे का इनलेट वाल है उसको हम 0.8 mm पे सेट करेंगे, और जो आगे वाला एग्जॉस्ट वाल है ये वाला, इसको हम 0.10 mm पे सेट करेंगे। ठीक है, थोड़ी सी जब हम इंजन मानते हैं ना, कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हमें ध्यान देना होता है और हमें नहीं डालनी होती है। ऊषा का पिस्टन डालें, बोरिंग सफाई से कराएं, बिल्कुल अच्छे से पॉलिश करवाएं, इस पर फिटिंग अपने हाथ से करें भाई। अगर आप मैकेनिक हो, अगर आप कस्टमर हो, तो ऊषा का पिस्टन डलवाएं, हेड के वाल नहीं डालें। और जो वाल सील है
इसमें प्लेटिना ES में भाई हमने डाली है जुपिटर वाली वाल सील STA की। उसमें क्या होता है जुपिटर वाली वाल सील में, जो वाल से हल्का हल्का धुआं खींचती है ना गाड़ी, बिल्कुल नहीं खींचेगी भाई। इसमें हालांकि स्प्लेंडर वाली वाल सील लगती है, जो साइज है स्प्लेंडर वाला है, लेकिन हमने जुपिटर की वाल सील डाली और अच्छी वाल सील है, उसमें दिक्कत नहीं आएगी। आगे तक ज़्यादा वाल सील चलेंगी, क्योंकि वाल सील हार्ड हो जाती है ना तो धुआं खींचने लगती है गाड़ी, ऑयल खींचने लगती है। ठीक है भाई, बहुत अच्छी जानकारी दे रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ठीक है, अब इसका जब हम क्लच फिटिंग करेंगे ना, जो इसकी किक सापट है इस पर भी ध्यान दें। ये हमारी ऑयल पंप की गरारी, ऑयल पंप की गरारी देख लो हमारी बैठ गई है नहीं बैठी। हम कटोरा लगा रहे हैं, चेले से फिटिंग करवा रहे हैं, भैया ध्यान नहीं दे रहे। भैया ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, वरना काम में कंप्लेंट आएगी, जैसे इस गाड़ी में आई है। अब जैसे हम मान लो कटोरा लगा रहे हैं इसका क्लच का हाउसिंग, ये यहाँ नहीं बैठ रहा ना, तो इसको गरारी को ऊपर नीचे करो। चेला क्या है, चेला तो पेल देगा, उसे क्या पता कहाँ बैठ रहा कहाँ नहीं। किक सापट होगी, इसका यहाँ का वाटसेल लगा दो। और अब इसका क्लच फिटिंग करेंगे दोस्तों। इंजन को अच्छे से फिटिंग करें, काम ऐसा करके दो कस्टमर दोबारा आए हमारे पास। ठीक है, ऐसी ही नॉलेज वाली वीडियो हम बनाते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।